this crazy round. There's no one to save me, 'cause I'm on my own here, yeah. Tears are falling on my ears. गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज आम सेकेंड डे है लुसन रे। तो आम बाहरी गलु न सकालू सकालू। तो चलो देखमा आज आम किन के जाऊँ जे। सो लेट्स गो। तो आम पहुँची जाइछु पोर्ट लुसन पोर्ट पाके। तो इनो आम गोटे बोट राइड करमु। आम अच्छु बोट उपरे। तो आम आसलु लुसन पोर्ट सेनु धरलु बोट। तो हमको लुसन लेक रे गोटे बोट ट्रिपटे भी करवार थिला। आम जाऊँ माउंट टिटलिस। तो आम इन गोटे बोट धरिक जिमु हर्गिसविल और सेनु फिर बस रे जिमु। सो लेट्स गो। Crazy round. There's no one to save me, 'cause I'm on my own here, yeah. Tears are falling on my cigarette. तो आम पहुँची गलु हर्गिसविल। तो मुझे जनता कहते कि बस रे जिमु इनु बाकी इनु ट्रेन अच्छे। तो आम यहाँ जिमु ट्रेन स्टेशन और ट्रेन धरिक जिमु एंगेलबर्ग और सेनु फिर जिमा टिटलिस। तो लेट्स गो। तो आम फाइनाली पहुँची जाइछु एंगेलबर्ग।
तो देखुन इटा केते ब्यूटीफुल टाउन टे पहाड़ तले बहुत ही सुंदर दिसुची। तो चलुन ई गाँ के भी टिके एक्सप्लोर करमा और तापरे फिर जिमा माउंट टिटलिस। सो लेट्स गो। तो आमे से जगह के पहुँची जाइछु जेनु हमको टिटलिस लगी केबल कार धरबार अच्छी। तो माउंट टिटलिसटा सी लेवल 3238 मीटर हाइट रे अच्छे। तो आमे इनो केबल कार धरिकी से ऊपर के जिमा। आउ गोटे बढ़िया जिनिसटी डीडीएलजे रो केतेटा पार्ट इनो भी शूट होईची। तो चलन जिमा माउंट टिटलिस रहून ई वीडियो रे नाई। जदि आपण माने देखबार लगी चाहूछन माउंट टिटलिस केनता अच्छे केनता करी जिमु काଣା काଣା अच्छे तो देखुन हमर नेक्स्ट वीडियो। आउ जदि ई वीडियोटा आपण मानको भल लागला बेले वीडियो के लाइक कर दून। और जदि आपण माने हमर चैनल रे नुआन पहले हमर चैनल के सब्सक्राइब कर दून। तो आज लगी रहूछु देखा हेबा फिर नेक्स्ट वीडियो रे टाटा।